हेलो गाइस, कैसे आप सब। मेरा नाम है करण और आप देख रहे हैं साइडो वाईटी। तो गाइस, जैसे मैंने प्रॉमिस किया था, Redmi Note 8 का अनबॉक्सिंग आ चुका है। ठीक है, ये मतलब इसका सेल में मैंने ख़रीदा है और अपना जो पुराना Redmi Note 4 है उसे एक्सचेंज किया है। तो अभी बॉक्स के मतलब फ्रंट में यहाँ पे आपको क्या बोलते हैं, जो आपका मूनलाइट वाला कलर है उसका मतलब फ़ोटो दिया हुआ है और नंबर 1 जो है इंडिया का ब्रांड वो दिया हुआ है। नीचे लिखा है 4 GB रैम से और 64 GB रोम का यहाँ पे ब्रांडिंग दिया हुआ है और MI का सिंबल भी मिल जाता है। नीचे 48 मेगापिक्सल AI क्वाड कैमरा का दिया हुआ है। साइड में इसका ब्रांडिंग Redmi Note 8 करके दिया हुआ है। पीछे आपको मिल जाता है इसका क्या बोलते हैं, कवरिंग वगैरह। ठीक है, आपको कवरिंग इसका मिल जाता है। ये रहा कवरिंग, इसको मिल जाता है। अब क्या बोलते हैं, नेपच्यून ब्लू है और क्या बोलते हैं 8 वॉट का आपको क्या बोलते हैं फास्ट चार्जिंग भी मिल जाता है जो इसके अंदर है। अब बिना किसी की देरी के इसको खोल के देखते हैं। फर्स्ट इंप्रेशन तो नहीं, मैंने एक बार खोल के देखा था, कॉज देखना पड़ता है आने के बाद। तो पहले आपका क्या बोलते हैं ऐसे वाइट कलर का ये मिल जाएगा, जिसके अंदर पता नहीं क्या है अभी। तो अंदर इधर क्या बोलते हैं जो स्मार्टफोन है उधर ऐसे रहेगा। इसे निकाल देते पहले। तो ये रहा नेपच्यून ब्लू आपका। ये निकल के आ गया आपका जो स्मार्टफोन है। ये आपका नेपच्यून ब्लू जैसे कि दिख रहा है आपको। ये 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस, फिर ये 8 मेगापिक्सल का क्या बोलते हैं वाइड एंगल फ़ोटोशूट के लिए, और ये नीचे दोनों जो नीचे है वो दोनों मैक्रो लेंस है आपका, मतलब पास के क्लियर शॉट ब्लर लेके लेने के लिए। इससे मतलब कैमरा से खींचे गए फ़ोटोज़ मैं आपको क्या बोलते हैं लास्ट में वीडियो के प्रोवाइड कर दूंगा। 3 AI क्वाड क्या बोलते हैं फ्लैश है। यहाँ पे फिंगरप्रिंट लॉक है। आपको आगे नहीं मिलता फिंगरप्रिंट, लेकिन पीछे मिलता है। फेस लॉक नहीं है इसमें। और यहाँ पे जो ब्लू कलर का जो हाईलाइट दिया है K20 Pro जैसा, वो मुझे बहुत सही लगा। सामने नॉच डिस्प्ले है एकदम ऊपर पे, लेकिन इन्फिनिक्स S5 की तरह साइड में नहीं, बीच में है। अभी मोबाइल को ऑन करके देख लेते हैं। तो वहाँ पे आ जाता है Redmi बाय Xiaomi। Redmi Note 8 बाय Xiaomi, नीचे पावर्ड बाय एंड्रॉयड सब आएगा। जब तक ये खुलता है तब तक मैं आपको यहाँ पे देख देता हूँ। आपको क्या बोलते हैं, आपको 8 वॉट का चार्जर मिल जाता है जो अच्छे से पैक्ड रहता है। और अभी मोबाइल आपका खुल चुका है। तो यहाँ पे अभी खोल के देखते हैं। पासवर्ड वगैरह तो मेरा सेट ही है, आपको ये सब नया करके सेट करने देगा, वो आप कर लीजिएगा। तो अभी यहाँ पे आपको क्या बोलते हैं ब्लू कलर का जैसे आपका नेपच्यून बाहर का है वैसा ही अंदर मिल जाता है। ये रहा आपका। अब पहले कैमरा की बात कर लेते हैं। कैमरा में आपको पहले यहाँ पे शॉर्ट स्लो मोशन वीडियो का ये मिलेगा ये। उसके बाद शॉर्ट वीडियो आपको बोलते हैं टिकटॉकर्स के लिए सही है, शॉर्ट वीडियो और स्लो मोशन वीडियो। आपका क्वालिटी जो है वीडियो का मिल जाएगा। फ़ोटोज़ वगैरह भी मिल जाएगा। मतलब ये फ़ोटो बिना ब्यूटी के 48 मेगापिक्सल जो आपका प्राइमरी लेंस है उससे फ़ोटो खींचने वाला। पोर्ट्रेट आपका मतलब मैक्रो लेंस अभी यहाँ पे काम आएगा, जैसे कि अभी देख रहे हो आप। मतलब तस्वीर वगैरह जैसे आपको लेना है वैसे मतलब ले सकते हो। प्रोफेशनल फ़ोटोग्राफी के लिए मतलब DSLR के वगैरह ये सही है। नाइट मोड मिल जाता है आपको, क्या क्या बोलते हैं, और पैनोरामा मिल जाता है। और ये प्रो भी मिल जाता है आपको यहाँ पे। नाइट मोड के लिए अभी आप अगर मतलब डिम लाइट के लिए अभी सही है एकदम, अगर अंधेरे में चले जाओगे तब भी इतना काम नहीं करेगा, पर डिम लाइट्स वगैरह में आपका नाइट मोड सही से काम कर जाएगा। और यहाँ पे आपका फ़ोटो क्वालिटी भी वो सब कुछ सही है। जैसे कि देखो ये एक फ़ोटो मैंने खींचा है, ये एक है, फ़ोटो बहुत सही आता है। और अगर आपको यहाँ पे इंस्टॉल ऐप्स मिले तो आपका क्या बोलते हैं 64 GB में से आपका 54 GB खाली रहेगा और 10 GB का इंस्टॉल ऐप्स वगैरह रहेगा। आपको अपडेट वगैरह कर लेना है इसको। अभी अभी आपको क्या बोलते हैं यहाँ पे अंदर MI स्टोर ये सब कुछ मिल जाएगा। अभी अगर आपको अभी यहाँ पे गेमिंग की क्या बोलते हैं पहले सेटिंग्स आपको दिखा देते हैं। तो ये सब सारे मतलब MI उसकी तरह सेम ही है। अबाउट द फ़ोन, सिस्टम अपडेटर,
सिक्योरिटी स्टेटस, सिम कार्ड वगैरह सब कुछ। यहाँ पे आपको सिम कार्ड वगैरह अपने स्लॉट कर लेना। मेरा एक जियो और एयरटेल है, अभी मैंने डायल नॉट सेट करके रखा है, दोनों में मतलब कॉल जो आए वो वाला आ जाए, और इंटरनेट वगैरह सब कुछ यहाँ पे आ जाए। इंटरनेट मेरा एयरटेल चल रहा है, जियो भी है, वो भी चलाऊँगा बाद में। डिस्प्ले वगैरह सब कुछ यहाँ पे सही है। वॉलपेपर्स, थीम्स, साउंड एंड वाइब्रेशन। मेरा साउंड एंड वाइब्रेशन यहाँ पे आपका कुछ कुछ इधर रहेगा। रिंगटोन इतना, ये आपका रिंगटोन, आपका अलार्म, आपका मीडिया वॉल्यूम। आप अगर चाहो तो यहाँ से फ़ोन रिंगटोन वगैरह चेंज करके लगा सकते हो। अभी मेरे को इसकी ज़रूरत नहीं है, यही सही है। यहाँ पे आपको बहुत कुछ मिल जाता है, डायल पैड, टोन्स वगैरह बहुत सही है। अभी आपका बैटरी परफॉर्मेंस भी बहुत सही है। आप अगर सिक्योरिटी में जाके देखो तो ये अवर क्लीनर 3 ऐप्स अपडेट करना बाकी है। 90% चार्ज है मेरा, अभी स्कैनिंग देखो हो रहा है। 1 आइटम फाउंड, जो मतलब ओवर हीट वगैरह कर रहा है, 2 मिनट और बढ़ गया। यूज़ टाइम इतना 14 घंटे इतना चला सकते हैं। 32 डिग्री टेम्परेचर है यहाँ पे, अगर आपको दिख रहा हो 32 डिग्री टेम्परेचर है। 4000 mAh बैटरी है। और आगे का क्या बोलते हैं, 13 या 12 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है, जो भी वो भी सही है। अभी ज़्यादातर आपको में से आप प्रो गेमर्स वगैरह होंगे, उनके लिए भी अभी मैं दिखा देता हूँ कि आपको यहाँ पे भी आपको क्या बोलते हैं पबजी मिल जाता है। पबजी अगर अभी आप खोल के देखें तो अभी बहुत बंदों का सवाल होगा कि पबजी हम कितने ग्राफिक्स में खेल सकते हैं। ठीक है, पबजी आप क्या बोलते हैं यहाँ पे HD तक जा सकते हो। और ऑन होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो अभी आप देख रहे हो, मैं अभी आपको ट्रेनिंग में जाके दिखाता हूँ ग्राफिक्स कैसा है आपका। यहाँ पे तो पता नहीं चलेगा। अभी आप जैसा कि देख रहे हो, मैं आपको ग्राफिक्स दिखाता हूँ अभी। ये रहा ग्राफिक्स, देख रहे हो आप, HD पे है, HD पे है। HDR हम नहीं जा सकते, अल्ट्रा HD भी नहीं सकते, इधर बैलेंस स्मूथ जा सकते हैं, ये सब तो आपको पता ही है। और अगर आपका नॉच मतलब यहाँ फुल आ रहा है तो यहाँ पे नीचे आपको मिल जाता है सेटिंग्स। ठीक है, रीसेट स्क्रीन वगैरह भी कर सकते हो आप सही से। यहाँ पे कलरफुल वगैरह भी है। और क्या बोलते हैं, ये नीचे आ गया, आप देख रहे हो इधर एंटी एनालाइजिंग, फिर शेडो वगैरह आप डिसेबल कर सकते हो। पर मेरे ख्याल से आप अगर शेडो को डिसेबल रहने दो सही है, एनेबल मत कर लेना। कॉज एनेबल करने से क्या होगा कि आपका जो गेम है वो लैग करेगा। ब्राइटनेस वगैरह 100% ही रखना, उससे ज़्यादा मत करना, कॉज उससे गेम लैग करता है। मेरे ख्याल से फोकस अच्छे से नहीं हो रहा होगा वीडियो पे। यहाँ पे आपका नॉच, आपका मेरे पहले से क्या हुआ है, अगर आपका नॉर्मल रहे तो आप नॉच कर लेना। इधर देखो, ये नॉच कर लेना, तब आपका सब कुछ सही हो जाएगा। सेंसिटिविटी वगैरह सब कुछ सही है। आप इसमें क्या बोलते हैं, खेल के भी आपको बहुत सही लगेगा, गेम प्ले आपको बहुत स्मूथ मिल जाएगा। साउंड क्वालिटी भी सही है, मैं आपको चला के दिखाता हूँ कुछ भी, थोड़ा सा दूर जाके। अभी मान लो मैं अभी थोड़ा दूर जाके मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या बोलता है खेल के कैसा लगता है। सब कुछ सही है, आपको HDR वगैरह में एकदम स्मूथ गेम प्ले देखने को मिल जाता है। अगर आप
प्रो गेमर हो तो ये मोबाइल को ले सकते हो, मतलब फ़ोन को ले सकते हो। अंदर 10,000 4 GB रैम वाला बहुत सही है। अगर आपको 6 GB रैम चाहिए तो आपको 13,000 पे करना पड़ता है। एक्सचेंज वगैरह करो तो 9,000 में मिल जाएगा, अगर आपका सेम मतलब Xiaomi का ही फ़ोन हो। गेम प्ले आपको सही है। मैंने मतलब यहाँ पे बहुत सारे क्या बोलते हैं मैचेस खेले हैं, सही लगा मेरे को। अभी तक कोई प्रॉब्लम इशू नहीं आया है। और जैसा कि मैं बोलूँ आपको कि यहाँ पे अगर आप खेलो ना तो एक प्रो गेमर हो आप तो मेरी तरह तो आपके लिए ये फ़ोन सही है। बाकी इन्फिनिक्स में आपको खेल के इतना मज़ा नहीं आएगा जितना इधर आ रहा है, बिकॉज इधर ग्राफिक्स वगैरह बहुत सही है। ठीक है, अभी गेमिंग का बहुत हो गया। अभी आप इधर वीडियो क्वालिटी वगैरह भी आपका बहुत सही है, वीडियो वगैरह बनाओ तो भी बहुत सही मिलता है आपको। फ़ोन वगैरह यहाँ पे डायल स्टोरेज वगैरह सब कुछ सही है। अभी 10,000 के अंदर ये मोबाइल बहुत सही है। आपका वीडियो क्वालिटी फुल HD स्क्रीन मिल जाता है आपको, मस्त वीडियो क्वालिटी आता है सब कुछ, और गेमिंग के लिए भी सही है। तो अगर आप लेना चाहो तो इसे ले सकते हो। पीछे का बैक लुक मुझे बहुत अच्छा लगा। और इधर साइड की बात करें तो यहाँ पे ये स्विच पावर ऑफ का बटन वाला इधर राइट हैंड साइड दिया हुआ है, उसके ऊपर ही मतलब साउंड का वॉल्यूम अप डाउन बटन दिया हुआ है। इधर आपको क्या बोलते हैं नेपच्यून ब्लू का बहुत सही वाला लुक मिल जाता है। लेकिन एक खतरा है कि ये पीछे का जो है ये भी ग्लास है, इसके लिए आपको एक कवर मिलता है, वो ख़रीदना पड़ता है। तो अभी मोबाइल का तो हो गया। अभी जो इधर पैक मिला था इसके अंदर क्या है अभी देखते हैं। इधर हमें मिल जाता है पिन, अंदर कागज़ के साथ कुछ रैप चीज़ें भी मिल जाते हैं। यह आपका मैनुअल वगैरह जो है मैनुअल वगैरह मिल जाता है। और ये सिंपल बेसिक से आपका कवर मिल जाता है, फ्लेक्सिबल एकदम एयर टाइप। इस कवर में आपको फिट करने से आपका पीछे वाला तो सही आ जाएगा, लेकिन आपका आगे ग्लास अगर गिरे तो गोरिल्ला ग्लास है उसका आपका टेंशन नहीं है, लेकिन फिर ये आपके प्रोटेक्शन के लिए आप एक टेम्पर वगैरह ख़रीद के लगा सकते हैं। तो गाइस आज का वीडियो यही तक था। अगर आपको Redmi Note 8 का अनबॉक्सिंग का ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और क्या बोलते उसके साइड में जो बेल नोटिफिकेशन है उसे भी दबा देना, ताकि मेरे नए वीडियोस आपको जल्दी मिल जाए। तब तक के लिए बाय बाय।